न्यू ईयर, नए साल की ढेर सारी बधाइयाँ। दातार प्रभु आपको सुखी, स्वस्थ, सुरक्षित और समृद्धवान बनाए रखे। आपकी सारी इच्छाओं को पूर्ण करे, आपके सारे मंसूबे पूरे हों और आपको वो सब मिले जिसकी चाहत आपके अंदर हो। तो मित्रों नमस्कार, मैं हूँ गीतांजलि और आप सबों का स्वागत मैं अपने यूट्यूब चैनल में करती हूँ। मित्रों, नया साल हमारे जीवन में काफ़ी उमंग भर के लाता है और हम इसे अपने अपने तरीके से सेलिब्रेट करते हैं। मित्रों, हम में से कई सारे लोग घर में ही पार्टियां रखते हैं और कई लोग पहाड़ों पर घूमने जाते हैं, तो कई लोग गर्म जल के कुंड में नहाते हैं, स्नान करते हैं और कई लोग जंगलों में पार्टियां करते हैं। तो मित्रों, बड़ा ही मन में उत्साह रहता है, उमंग रहता है और हम बड़े खुश होते हैं। पर मित्रों, क्या आपको पता है नया साल इन सारे खुशियों के साथ साथ अपने साथ और क्या लेके आता है? हाँ मित्रों, वो अपने साथ एक चीज़ और लेके आता है, वो है सर्द हवाओं का झोंका। सर्द हवाओं का झोंका नया साल अपने अंदर समेटे हुए लाता है और हम ये सब से बेखबर होकर अपनी खुशियाँ मनाते हैं, अपने में मस्त होते हैं। और जब इस सर्द हवाओं के बुरी प्रभाव में हम आ जाते हैं तो हमें बहुत तकलीफ़ होती है। होता क्या है, हमें सर्दी, खांसी, बुखार, साइनस, ज्वर और छींके जैसी बीमारियां लग जाती है। हम परेशान हो जाते हैं और मित्रों, ये बीमारियां तो देखने में सामान्य लगती है, पर कभी कभी ये बहुत ज़्यादा कष्टकारी हो जाती है, दुखदाई हो जाती है। तो मित्रों, अब आप टेंशन फ्री हो जाइए। आज मैं इस बीमारियों के लिए ऐसा अचूक नुस्खा लेकर आई हूँ। आज मैं दो नुस्खे लेकर आई हूँ कि इन्हें लेते आपकी सारी बीमारियाँ छूमंतर हो जाएगी। आप इन्हें ज़रूर एक बार आजमा कर देखें। तो मित्रों, नुस्खे की ओर चलने से पहले आपसे फिर से आग्रह है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें और पूरी जानकारी के लिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए कंटिन्यू बने रहें। तो मित्रों, चलिए नुस्खे की ओर चलती हूँ। देखिए मित्रों, आज का ये नुस्खा क्या है। ये देखिए, पहचान रहे हो मित्रों, ये है कागजी नींबू। हाँ मित्रों, एक कागजी नींबू है जो आपको मार्केट में कहीं से भी बड़े आसानी से मिल जाएगी। तो मित्रों, इसको करना क्या है, इस कागजी नींबू को लेकर मित्रों आपको इसके 2 टुकड़े कर लेने हैं। 2 टुकड़े कर लेने हैं। करके इसके अंदर से आपको जितने भी बीज निकलते हैं, चाहे वो बीज 1 हो, 2 हो, 3, 4, 5 या 10 की संख्या में जितने भी बीज, वैसे तो 10 निकलते नहीं हैं, लेकिन हाँ 7-8 बीज तो ज़रूर ही निकल जाते हैं। तो आप इन बीजों को इस नींबू को काट कर और इन बीजों को निकाल लीजिए। बीजों को निकाल कर मित्रों, और इसे आप चबा कर खा लीजिए। इसे आप चबा कर खाइए। चबा कर खाने के बाद मित्रों, आपको 1-2 घूंट गुनगुना जल पीना है ऊपर से। बस हो गया इन सारी बीमारियों का काम तमाम। आप इसे जब देखें कि आपके अंदर ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसे ज़रूर आजमाएं। आपको इसके बीज लेने से आपको फ़ौरन ही आराम मिलेगा। आपकी सारी समस्या, सर्दी, खांसी, बुखार, छींके आना, साइनस, नोज रनिंग, नाकों का बहना, सर दर्द जैसी सारी प्रॉब्लम छूमंतर हो जाएगी। इसे लेना कब है, आप इसे जब भी चाहें, जैसे देखें कि आपके अंदर ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप फ़ौरन इसे ले लें। इसे एक बार ही लेने से मित्रों आपकी सारी बीमारी छूमंतर हो जाएगी।
अगर आप देख रहे हो कि लेने के बाद भी थोड़ी बहुत रह गई तो इसे दोबारा ले सकते हो, तिबारा भी ले सकते हैं, क्योंकि अगर इसे 2 बार 3 बार 4 बार भी लोगे तो ये इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। तो मित्रों, आप इसे आजमा कर ज़रूर देखें और इसका फ़ायदा हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मित्रों, ये तो हुई पहली टिप्स, आप इसे आजमा सकते हो। और इसे लेने के बाद अगर किसी वजह से आपको ये नींबू नहीं मिले तो फिर मित्रों एक और दूसरा नुस्खा है जो मैं आप सबको बता रही हूँ। और मित्रों है क्या, तुलसी की पत्तियाँ। तुलसी की पत्तियाँ आपको 20 पत्ते तुलसी के लेने हैं। आपको 20 पत्ते तुलसी के लेने हैं और आपको लेनी है काली मिर्च। आपको काली मिर्च लेनी है 20 दाने। आपको लेने हैं लहसुन, गार्लिक। लहसुन की आपको 10 कलियां लेनी है, 10 कलियां मोटी मोटी वाली बढ़िया, जो अच्छी कलियां हो वो ले लीजिए आप 10 कलियां। फिर आपको लेने हैं अदरक। अदरक आपको लेने हैं कम से कम 2 इंच का टुकड़ा। 2 इंच का टुकड़ा आपको अदरक लेने हैं। और लेने हैं लास्ट में आपको 5 से 7 ग्राम सेंधा नमक। मित्रों, आपको अब करना क्या है, करना है कि आपको तुलसी की पत्तियाँ, काली मिर्च और अदरक और सेंधा नमक, तुलसी की पत्तियाँ, काली मिर्च, अदरक और सेंधा नमक, ये चारों चीज़ को आपको एक साथ पीस लेनी है। बारीक पीस लीजिए इसको, ज़्यादा बारीक ना भी कीजिएगा तो ठीक है। अब इन चारों औषधि को लेकर आपको करना क्या है मित्रों, आप 1 गिलास, इतने सारे जो मैंने मात्रा बताई है इसी हिसाब से लेकर के आप 1 गिलास पानी में इसे उबालिए। उबालते उबालते जब उबालिए तो पतीले को ढक दीजिए और थोड़ा सा उसका मुंह खुला छोड़ दीजिए। उबलते उबलते जब पानी आधी गिलास रह जाए तो आप उसे उतार लें। उतारने के बाद में आपने गैस से इस काढ़े को उतारा और तुरंत ही आपको लहसुन का पेस्ट, यानी ये सारी चीज़ों को आपको 4 चीज़ों को एक साथ पीसना है। और जो मैंने लहसुन बताया, गार्लिक, वो आपको अलग से पीसनी है। तो ये चारों चीज़ जब उबल जाए, उबलने के बाद में जब आधी इसकी मात्रा रह जाए तो आप इसे गैस से उतार लें। गैस से उतारने के जस्ट आप इस लहसुन की पेस्ट को भी इसे मिलाकर और उसे किसी चम्मच से चला दें। मित्रों, आप इसे गरम गरम ही बिना छाने सीप करके पिएं। जितना गरम इसको आप लेंगे आपको उतना ही फायदा होगा, यानी गरम गरम ही सेवन करना है। इसे चाय की तरह सीप करके इसको आपको पीना है। तो ये एक आदमी के लिए एक खुराक है मित्रों। जितनी मात्रा मैंने बताई तो एक आदमी के लिए ये एक खुराक है। मित्रों, इसके सेवन से आप देखोगे कि बिल्कुल ही राहत मिली। आपकी सारी सर्दी, जुकाम, फ्लू, नाक का बहना, सर दर्द, छींके आना, साइनस, सारी की सारी बीमारियां छू मंतर हो गई है और आप बहुत बेटर फील कर रहे होगे। और इसको लेने की विधि वही है, जब आपको प्रॉब्लम लगे तुरंत इसे ले लीजिए और इसे दिन भर में 2 और 3 बार ज़रूर लीजिए। मित्रों, देखिएगा आपको बहुत रिलीफ मिलेगा, आप बहुत बेटर फील करोगे। और आप जब को फ़ायदा हो मित्रों तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। तो मित्रों, चलती हूँ। चलने से पहले आप सभी से पुनः आग्रह है कि सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करना ना भूलें। तो मित्रों, नमस्कार। आज के लिए बस इतना ही। मिलूँगे अगले वीडियो में फिर से नए नुस्खे और नई जानकारी के साथ। तो हमारे निरंकारी बहनें और महापुरुषों को भी मेरा धन निरंकार जी।